वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। और आज की वीडियो अपनी काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि अगर आपके पास मारुति इको गाड़ी है तो आपको पीछे से ये गाड़ी के पीछे से बहुत आवाज़ आने की प्रॉब्लम ज़्यादा आती है मारुति इको में। और मेरे पास भी यही प्रॉब्लम आई है गाड़ी में। और काफ़ी दिनों से मैं देख रहा हूँ, जब भी अब गाड़ी चलाते हैं तो पीछे से प्रॉब्लम आती है। एंड ये जो इसका डिप्रेशन है, पिनिंग बेरिंग इसका एक बार चेक करवा लीजिएगा। अगर आप शोरूम पे इसको ले जाते हो तो भारी मोटा पैसा देना पड़ेगा, क्योंकि इसमें क्या है कि अगर शोरूम वाले इसको चेंज करने को बोलेंगे, डिप्रेशन को पूरे को, इस जो ये वाला ड्रम दिख रहा है ना पीछे को, इसको चेंज करने का बोलेंगे कई। तो अभी मैं आपको इसका सलूशन बताता हूँ। एंड गाइस, मारुति इको में जो है ये अधिक प्रॉब्लम आती है। और ये मेरे पास 5 सीटर वर्जन है, देख सकते हो अंदर का व्यू देख सकते हो। और ये वाली गाड़ी है मेरी, सो विजय ब्लॉग लिखा रखा मैंने। एंड काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो डालता रहता हूँ, मैं ब्लॉग बनाता हूँ। आप इंस्टा आईडी पे मेरी विजिट कर सकते हो। एंड गाइस, ज़्यादा टाइम नहीं गवाते हुए और मेन मुद्दे पे आते हैं। ये वाला जो दिख रहा है आपको ड्रम, इसमें पिनिंग बेरिंग आता है, बेरिंग आते हैं 4-5। तो एक बार आप मैकेनिक के पास जाकर आप इसके बेरिंग को चेक करवा लीजिएगा। अगर ये समस्या वहाँ हल नहीं होती है तो आप या तो फिर इसका जो थाल होता है वो भी चेक करवा सकते हो, क्योंकि अधिकतर प्रॉब्लम उसमें रहती है, बेरिंग चला जाता है। तो ये वाला चीज़ बहुत वो है। आप नॉर्मली 2000-1500 रुपये में आप इसको सही करवा सकते हो। ऐसे 22,000 का आता है नया, सो ये नहीं ले सकते नया वाला। और पुराना वाला जो आप मंगवा भी सकते हो 4-5 हज़ार में। और ये गाड़ी है। और अभी मेरी स्टीयरिंग में से भी आवाज़ आ रही है आगे से। जब भी गाड़ी चला धड़ की आवाज़ आती है, तो इसकी जो स्टीयरिंग राड होती है वो भी आवाज़ करती है। ब्रेकिंग राड बोलते हैं उसको। और बेटा आराम से, ये वाली गाड़ी अपने पास। तो मैं ये सलूशन आपको बता रहा हूँ, क्योंकि बेरिंग इसका जो है छत्ते का ये जो ड्रम दिख रहा है आपको यहाँ पर, या तो आप इसका आयल भी चेक करवा सकते हो। आयल भी कभी कभी क्या है कि सील फटने से आयल निकल जाता है, कार के पास से आप ध्यान नहीं देते होंगे। और ये वाली प्रॉब्लम बहुत दिक्कत दे सकती है जो आपको। तो इसलिए आप इसका बेरिंग एक बार चेक करवा लीजिएगा। बिल्कुल आपकी जो पीछे की आवाज़ है गाड़ी की वो ठीक हो जाएगी नॉर्मली। और अभी मैंने 5 सीटर वर्जन बनवा रखी है, तो 9 सीटर करवा रखी है। घर के हिसाब से बहुत बढ़िया रहती है, देख सकता हूँ। एंड गाइस, आप बिल्कुल एक बार मेरे आईडी पे विजिट करिएगा, मैं ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो डालता रहता हूँ। एंड गाइस, मिलते हैं इसी के साथ नेक्स्ट ब्लॉग में।